गुड मॉर्निंग मॉर्निंग भारत अगर प्रभु। यू एम आई एम आई ऑडिबल? ऑडिबल? मेरी आवाज मेरी आ आवाज रही आ है? रही ओके है? यस सर। ओके सो कल मैंने प्रॉब्लम दिया था, ये ए टू बी एट ए स्पीड ऑफ वी वन एंड बी टू ए एट ए स्पीड ऑफ वी टू, What is the average speed? क्या आंसर आया था? Anybody got it? आफीफ क्या आंसर आया इसका? आफीफ विधि? हाँ या भैया tell me what is the answer? Yeah, what is the answer? Huh? I didn't get it. Why? Did you try? First of all, did you try? No, did you try or not? No, sir. Why? Jitu, tumne try kiya? Jitu, Vidhi? Vidhi, try kiya? Yes, sir, I tried. Answer kya mila, Jitu? So, I got answer 2V1V2X upon 2V1V2X. What me, 1 is 2V1V2? X. upon 2v1v2x upon 2v1v2x, so x x will get pura cancel ho jayega, to if you get this answer it will get cancel everything, it will become one, average velocity will be one. Are yehi mila na jo maine likha hai wo mila? Yes sir, same sir, this and this gets cancelled, that is equal to one. Can it be right? It's wrong. मैं एक बार और चांस दे रहा हूं, मंडे तक ये आंसर आना चाहिए, मैं फॉर्मूला नहीं देना चाहता हूं. सेम मेथड यू टू फॉलो, जो मैंने उधर 40-60 में किया है वही मेथड फॉलो करना है आपको. इज दिस क्लियर? यस सर. बिठा दो इसको. आई एम नॉट सर, आई एम सरप्राइज, तुम लोग को काम करना पड़ेगा. ओम मिस्त्री, प्रॉब्लम किया V1 V2 वाला प्रॉब्लम किया क्या? आई ट्राइड बट डिडंट गेट. व्हाट आंसर यू गॉट इन योर ट्राई? इन योर ट्राई यू मस्ट हैव गॉट समथिंग समथिंग एल्स. एल्स क्या? समथिंग एल्स यानी क्या? समथिंग एल्स लेट मी नो. एवरीबडी जो ट्राई किया है ना वो मेरे को फोटो खींच के भेजो. I will come to know whether you are really trying or you are just faking. I don't like this. Vidhi, आपने भी try नहीं किया? Vidhi? Vidhi? Sir, I forgot to do this. I'll do it now. Today after the lecture, everybody has to do. Before yes, sir. Before 5 PM, इसको ये भेजना चाहिए सबको. Okay, अभी है ना ऐसा title लिखो. Uniform motion. Uniform motion. Anybody can tell me what must be uniform motion on your own judgment? Uniform motion क्या होता होगा? कुछ भी बोलो यार, चलेगा. मेरे को wrong answer दो, मैं कुछ नहीं हूं, लेकिन try करो तुम लोग please. What must be uniform motion? What must be uniform motion? Tell me fast. When motion is uniform, it is said to be uniform motion. ऐसा नहीं होगा आंसर. Anybody will try? अच्छा motion में क्या होता है? Will particle remain there or it changes its position? It will change its position. बोलो ना, फिर uniform में क्या होगा? If it covers, it changes its position. Suppose यहाँ से याद है. Suppose no, sir, I got it, sir. उतना ही exactly उतना ही वापस से 2 सेकंड में जा रहा होगा. वापस से उतना ही 2 सेकंड में जा रहा होगा. उसको बोलेंगे uniform motion. If it covers equal distances in equal interval of time, if a particle covers equal distances in equal interval of time, then the motion is said to be uniform. Write down. Write down. If a particle covers, equal distances. Mass, आपने किया क्या problem कल का? नो सर.
Try. If a particle covers equal distances, in equal interval of time, the motion is said to be uniform motion. अब नॉन यूनिफॉर्म लिखाने की जरूरत नहीं, इट इज अंडरस्टूड, इट डजंट कवर इक्वल डिस्टेंसेस इन इक्वल इंटरवल. फिर लिखो डेफिनेशन एक्सेलरेशन, ये तुम लोगों ने टेंथ में किया था, एक बार फिर से. एक्सेलरेशन Yes, tell me, what is the definition of acceleration? You know from your 10th standard. Tell me whatever you know about acceleration. अरे कुछ तो बोलो ना यार, wrong तो wrong. So ये first time सुना क्या life में word acceleration? First time सुना तो बोलो ना, yes sir, in the life first time we are hearing. सर सुना है, क्या सुना है? हाँ, सर इट इज द रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी. दैट्स राइट, खत्म. कितना इजी है, एक्सेलरेशन इज नथिंग बट रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी. अगर वेलोसिटी चेंज हो रही होगी तो उसके रेट, एट व्हाट रेट द वेलोसिटी इज चेंजिंग. राइट डाउन, एक्सेलरेशन इज डिफाइंड एज रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी. Rate of change of velocity. Anybody knows what is the formula for acceleration? Change in velocity upon time. Have you heard of this formula? ये पहली बार देखा कि देखा है पहले कभी? So we have seen it. What is V stands for? V is the final velocity. V U stands for initial. Okay. Do you know what is the unit of it? What is the unit of velocity? It is meters per second square. That is right. Meter per second square. All right. Now, for the first time, you will come to know what exactly this meter per second square is. I will explain you. Please understand properly. Suppose we say that 2 meter per second square. You know, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है 2 meter per second every second. So ये plus है ना, तो velocity is increasing every second 2 meter per second. मतलब at t equal to 1 second, its velocity will become 2 meter per second. At t equal to 2 second, velocity will become what? 2 meter per second. 1 second में, तो 2 second में कितना हो जाएगा? 4 meter per second. At t equal to 8 second बाद कितना होगा बोलो? After t equal to 8 second. 6. क्या 6? अरे 2 second पे 4 meter, तो 8 second पे 6, 8 second बाय सर 8, अरे 2 meter per second every second, 8 second के बाद 2 meter per second से बढ़ रहा है, 2 second के बाद कितना हो जाएगा? 4 meter per second. फिर every second 2 meter per second, so 8 second 8 into 2 nahi malum padte. This is the meaning of 2 meter per second square. Do you know what is g equal to? You know g equal to 9.8 kya unit meter per second square. Matlab kisi cheez ko drop karte hain hum log hawa mein, to 1 second ke baad after uski velocity badhti hai 9.8 meter per second every second. Every second uski velocity increases by 9.8 meter per second. 1 second के बाद 9.8. सपोज 10 लेता हूं इसको, सपोज 10. तो 1 second के बाद 10. तो टेल मी 5 second के बाद कितनी हो जाएगी? 5 second के बाद 50 meter per second. मतलब that is the meaning of acceleration. अभी तक acceleration हमको खाली बोलते थे meter per second square, but meter per second every second. अगर plus है acceleration है तो velocity increase, minus है तो
every second it will decrease by that much amount. I hope that's clear. मीटर पर सेकंड स्क्वायर का मीनिंग क्लियर हुआ आज फर्स्ट टाइम? आई होप दैट्स क्लियर. इसके बाद में लिखो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन. यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन anybody can tell me what must be uniform acceleration? Bolo. If velocity increases in velocity increases exactly same in equal interval of time, exactly in the same increase in velocity in the interval of time, if it is uniform, then we see uniform. Just a 2 meter per second square is a uniform acceleration. Q, because 2 meter per second every second बढ़ रहा है वो. तो इसलिए इसको uniform acceleration बोलते हैं. So you can write down. You can write down. The acceleration is said to be uniform. Acceleration is said to be uniform. If velocity increases by equal amount, velocity increases by equal amount in equal interval of time. Example liquid aa raha hai, 2 meter per second square means velocity increases by 2 meter per second every second. Velocity increases by 2 meter per second every second. This is uniform acceleration. Non-uniform acceleration हमारे syllabus में नहीं है. You want to understand what is non-uniform acceleration? एक्चुअली जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी बताता हूँ क्योंकि बच्चे सोच रहे हैं नॉन यूनिफॉर्म कैसे होता है. हमने तो यही देखा है अभी तक. ये मिटाऊ ना वो बेटे लोग. यस सर. यू डोंट नो व्हाट इज नॉन यूनिफॉर्म का एग्जांपल. देखो इफ आई से एक्सेलरेशन इज 2t, सो दिस इज t एन ए वेरिएबल. एट t इक्वल टू 1 सेकेंड एक्सेलरेशन विल बी 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. At t equal to 2 seconds, acceleration will be 4 meter per second square. Like that. If t equal to 10 seconds, what is the acceleration? कितना होगा? क्या होगा acceleration? 20 meter per second square. So this is non-uniform acceleration. This is non-uniform, but this is not in our syllabus of 11th standard right now. बाद में 12th में आएगा. और कैसे करने का ये सब हम लोग सीखेंगे बाद में. इसके बाद टाइटल लिखो पोजीशन टाइम ग्राफ. टाइटल लिखो पोजीशन टाइम ग्राफ. सपोज दिस इज पोजीशन, दिस इज टाइम. Tell me if I plot a graph like this. Can you tell me what is happening as the graph? What is happening continuously? Tell me what is happening continuously. बोलो ना, कोई तो बोलो. अरे कुछ तो बोलो ना यार. ये graph देख के displacement मैंने y axis पे time along x axis. As the time is increasing, what is happening? Displacement also increases. Displacement also increases. That means it is uniform velocity. Tell me, is that clear? Are yes or no? Yes, sir. बोला यार. एक जीतू, what do you think, जीतू? Particle क्या कर रहा है? Particle क्या कर रहा है इस बार ऐसे ग्राफ में? It's a displaced increases.
डिस्प्लेसमेंट इंक्रीजेस. ओके विधि आप क्या बोलती है? सर द बॉडी स्टेशनरी. दैट्स द आंसर. माय गॉड सुपर्ब आंसर. दिस इज पार्टिकल इज एट रेस्ट. कैसे मालूम पड़ा तुमको? Sir, because there is no displacement, it is मतलब the seconds are increasing. It is at the same. अरे constant. Can you see x is? तो मैं example देता हूँ. Suppose मैंने सुबह 10 बजे, suppose 10 बजे is the starting time. मैंने अफीफ को देखा कि अफीफ है ना 50 मीटर दूर पे बैठा है. फिर 11 बजे देखा तो उधर ही था वो. फिर 12 बजे देखा उधर ही था. इधर ही देर मतलब particle is at rest. Particle is at rest. Wonderful answer. And Vidhi, why don't you speak out? अपने आप बोलो ना. मैं ऐसे नाम लेते लेते तो थक जाऊंगा हर एक का. आर यू फॉलोइंग? पार्टिकल इज नॉट मूविंग. अरे यार ये ऐसा रहता है तो दैट मींस वाई इज कॉन्स्टेंट. दिस इज कॉन्स्टेंट ना. वाई का वैल्यू चेंज होता है. सपोज इसका कोऑर्डिनेट वाई इज 4 तो एक्स का वैल्यू बढ़ता जाता है. इधर कोऑर्डिनेट होगा 3 4 इधर होगा 4 4 इधर होगा 25 4 लाइक दैट. बट वाई इज कॉन्स्टेंट. इसी तरह से x is constant in this, displacement is constant. Not clear तो ना बोलो मेरे को. Not clear तो ना बोलो. Not clear? कि clear? Sure, clear. हाँ अभी यार मैं ये graph में क्या लिखता है आपको? Very good answer हाँ. Vidhi, I appreciate. इसमें क्या लगता है आपको? The trend is increasing with time. That is right. Displacement is increasing with time. Uniformly it is increasing or it is non-uniformly increasing? It is uniformly or non-uniformly? Straight. So uniform. Uniformly. अब मुझे बताओ. Uniform displacement बढ़ रहा है. मतलब क्या हो रहा है पार्टिकल का? पार्टिकल के पास कौन सी ऐसी क्वांटिटी जो यहाँ नहीं थी जो यहाँ पे है? एनीवन हु कैन टेल मी ऐसी कौन सी क्वांटिटी है? एक्सेलरेशन. नो एक्सेलरेशन इज जीरो. एक्सेलरेशन डज नॉट एग्जिस्ट हियर. सपोज इधर दो मीटर गया 2 सेकंड में, फिर वापस 2 मीटर गया 2 सेकंड में, फिर वापस गया 2 मीटर 2 सेकंड में. कंटिन्यूसली 2 मीटर 2 सेकंड में जा रहा हूँ तो व्हाट आई एम हैविंग? The velocity. That is right. I am having uniform velocity. क्योंकि uniform है ना ये straight line जा रहा है. और कभी भी एक बात ध्यान रखो. Suppose velocity is uniform 25 meter per second. मुझे एक बात बताओ velocity increase हो रहा है क्या थोड़े टाइम बाद? Velocity 26 हो रहा है 26 27 28 yes or no? Velocity uniform है, suppose 25 meter per second throughout. अरे velocity increase हो रहा है क्या? No sir, it remains uniform. क्या? Sir, it's velocity does not increase, it remains. That means velocity is constant. और acceleration क्या होता है? Rate of change of velocity. There is no change of velocity. That means acceleration is zero. कभी भी velocity uniform होगी ना, मतलब वेलोसिटी इंक्रीज भी नहीं हो रही डिक्रीज भी नहीं हो रही. मतलब एक्सेलरेशन होने का सवाल ही नहीं है. अगर 25 से 26 हो गए 27 हो गए 28 हो गए तो एक्सेलरेशन होगा. रिटार्डेशन कब होता है? 25 का 24 23 22 तो रिटार्डेशन. बट इन दिस केस कांस्टेंट दैट मींस एक्सेलरेशन इज जीरो. एक्सेलरेशन इज जीरो. नॉट क्लियर? और क्लियर? अरे हाँ यार ना बोलो ना यार प्लीज. यस ओके. मुझे एक और बात बताओ. स्लोप वर्ड सुने? स्लोप सुना है आपने? स्लोप सुना है कि स्लोप टेन थीटा. अरे स्ट्रेट लाइन में टेंथ में था क्या स्लोप? वाई टू माइनस वाई वन अपॉन एच टू माइनस एक्स वन. तो स्लोप इज बेसिकली वाई अपॉन एक्स. वाई का कुछ होगा और एक्स का कुछ होगा. स्लोप गिव्स मी व्हाट? एनीबडी कैन टेल मी? स्लोप ऑफ पोजिशन टाइम ग्राफ गिव्स व्हाट? Slope of position time graph gives what? अरे बोलना यार. ऊपर distance है नीचे time है. क्या quantity होती है वो?
slope of position time graph gives what? ये suppose 25 meter ऊपर x और यहाँ पे suppose 1 second तो slope is giving what? ये suppose x is 25 time 1 second. Speed, velocity. स्लोप ऑफ पोजिशन टाइम ग्राफ गिव्स वेलोसिटी. ये ध्यान में रखो. आई डोंट लाइक दिस. तुम लोग आंसर दो चलेगा. देखो आंसर आया ना जीतू का, मस्त आंसर आया. रॉन्ग आंसर दो ना. रॉन्ग आंसर देने में कुछ ऐसा आपकी इंसल्ट नहीं होती है. आई होप दैट्स क्लियर. एवरीवन इज फॉलोड? Yes, sir. आगे बढ़े हम लोग. पोजिशन टाइम ग्राफ इसके बाद लिखो वेलोसिटी टाइम ग्राफ. वेलोसिटी टाइम ग्राफ इसको वीटी डायग्राम भी बोलते हैं. वीटी डायग्राम विधि को विधि नहीं बोलेगी. इसका आंसर बाद में विधि बोलेगी. पहले बाकी लोग बोलेंगे व्हाट इज दिस ग्राफ स्टैंड फॉर. पार्टिकल एड्रेस्ड. पार्टिकल एड्रेस्ड हु वाज दैट? सर आफीफ. हु वाज दैट? आफीफ. ओके नाउ जीतू आप बताओ. जीतू आप बताओ. पार्टिकल एड्रेस्ड. हाँ पार्टिकल इज एड्रेस्ड. ओके महाज अफीफ ओम प्रिशा. पार्टिकल इज एट रेस्ट. ओके अब मुझे एक और बात बताओ. सपोज ये मैं एक्सेलरेशन प्लॉट करूं और यहाँ पे टाइम प्लॉट करूं और यहाँ पे बोलूं ऐसा तो भी क्या होगा? पार्टिकल इज एट रेस्ट. कुछ भी प्लॉट करो इधर ऐसे रखोगे तो पार्टिकल इज एट रेस्ट. कुछ भी करो सर आप. अगर मैं ऐसे फोर्स इधर फोर्स बनाऊं और इधर टाइम बनाऊं और इधर ऐसे करूं तो पार्टिकल इज एट रेस्ट. ये मीनिंग है क्या? क्या सोचते हो तुम लोग? वापस एक बार चांस देता हूं विधि. अब बाद में बोलना, पहले इसका आंसर बोलने दो. यहाँ पे क्या है? पार्टिकल इज एट रेस्ट. इधर भी पार्टिकल इज एट. इधर फोर्स प्लॉट किया, इधर टाइम प्लॉट किया है. सर द एक्सीलरेशन टाइम इट कुड बी यूनिफॉर्म वेलोसिटी आल्सो. व्हिच वन? सो मूविंग इन अ कांस्टेंट वेलोसिटी. दैट इज द राइट आंसर. अरे v is constant, v is not changing. ये देखो ना v, अगर सपोज ये 25 मीटर पर सेकंड तो इधर भी 25, इधर भी 25, इधर भी 25, सब जगह 25 मीटर पर सेकंड. दैट मींस यूनिफॉर्म वेलोसिटी. दैट मींस व्हाट इज एक्सेलरेशन? जीरो. अच्छा यहाँ पे मैं एक बात पूछता हूँ, बहुत मस्त पूछता हूँ एक बात. ओवरऑल आंसर है सपोज पार्टिकल वाज मूविंग विद कांस्टेंट वेलोसिटी ऑफ 25 मीटर पर सेकंड इन 4 सेकंड हाउ मच डिस्टेंस विल इट ट्रैवल? ओवरऑल आंसर. ओवरऑल 25 मीटर पर सेकंड से ट्रैवल कर रहा था तो 4 सेकंड में उसने कितना डिस्टेंस कवर किया? 100 मीटर वेलोसिटी इनटू टाइम यानी कि 25 × 4 = 100 meter. अब यहाँ पे देखो एक ये 25 मीटर पर सेकेंड, ये 1 second, ये 2 second, ये 3 second, ये 4 second. Suppose I want to find out this covered in 4 second. So what is the answer? 25 × 4. Anybody can tell me this 25 × 4 kya hai? As per your mathematics, this thing. As per your mathematical idea, what is 25 × 4? Which quantity is this? Which quantity is this? This is, let us say, H and this is B. If I multiply B by H, what I'm doing? Basically, what I'm doing? I'm calculating what? I'm calculating what if I do B into H?
Area. So can I say this area of rectangle is giving distance traveled. Area equal to distance traveled. Area of VT diagram. That एक बहुत बड़ा हमको logic मिला कि area of VT diagram gives distance. अबे ना एक एक प्रॉब्लम आता है सर आप क्या बता रहे हैं सर एरिया तो मीटर स्क्वायर होता है सर एरिया मीटर स्क्वायर सेंटर एरिया कैन नॉट बी डिस्टेंस ना सर हाउ कैन यू से दिस एरिया इज डिस्टेंस सर हाउ इज दैट पॉसिबल राइट और रॉन्ग बराबर है ना एरिया तो ऑलवेज मीटर स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है एरिया डिस्टेंस सर आपने नई बात बताई तो पहली बार लाइफ में सुना हमने बोलो ना यार हाँ या ना देखो एरिया मीटर स्क्वायर कब होता है जब यहाँ पे मैंने कुछ मीटर में प्लॉट किया हो और यहाँ पे कुछ मीटर में प्लॉट किया तो दिस मीटर इनटू दिस मीटर इज मीटर स्क्वायर बट मुझे एक बात बताओ यहाँ पे अगर मैं मीटर पर सेकंड प्लॉट कर रहा हूँ और यहाँ पे सेकंड प्लॉट कर रहा हूँ तो एरिया विल बी व्हाट एरिया विल बी दिस यूनिट मल्टीप्लाई बाय दिस यूनिट मीटर पर सेकंड मल्टीप्लाई बाय सेकंड एरिया विल बी मीटर इट इज डिस्टेंस ऑफ ये जो यूनिट है ये मीटर और ये मीटर तो एरिया मीटर स्क्वायर ये मीटर पर सेकंड अभी मैं सपोज 8 न्यूटन का फोर्स एंड सपोज आई हैव डिस्प्लेस बाय 25 मीटर तो दिस एरिया विल गिव मी व्हाट एनीबॉडी हियर डिस्टेंस है एनीबॉडी इन द क्लास कैन टेल मी ये फोर्स है और ये डिस्टेंस ट्रेवल्ड है आई वांट एरिया दिस एरिया विल गिव मी व्हाट व्हिच क्वांटिटी बोलो खाली एक जन बताएगा कोई भी तो न्यूटन एरिया विल गिव मी व्हाट The Newton meter. Newton meter. What is Newton meter? I am multiplying force by distance travel. What is force into displacement? Suna hoga 10th mein apne. What is force into displacement? Gives which quantity? If I apply work. Force and move. What? Work. Area gives work now in this case. Matlab area depends on what multi. You are multiplying by what? Not by always meter square, centimeter square. यहाँ पे इफ आई फोर्स एंड डिस्टेंस तो आई एम गेटिंग वर्क विल बी 200 जूल बिकॉज़ न्यूटन इज इनटू मीटर इज नथिंग बट जूल आई थिंक आई एम मेकिंग इट कॉम्प्लिकेटेड क्या थोड़ा डरा रहा हूं आपको प्लीज टेल मी ऑनेस्टली तो मैं इतना डिटेल में नहीं जाऊंगा सिंपल पढ़ा दूंगा जो no. सच बात है वो बोलो हाँ नो सर आर यू फाइंडिंग इट इंटरेस्टिंग क्योंकि क्या होता है आई बिलीव इन गिविंग नॉलेज यू नो सिंपल बातें वेलोसिटी का यूनिट मीटर पर सेकेंड एक्सेलेरेशन का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ऑल दैट स्टूडेंट नो बट समथिंग यू नो समथिंग विच इज नॉट गिवन इन बुक्स शुड बी एक्सप्लेन देन तुमको मजा आएगा पढ़ाई करने का आई होप दैट्स क्लियर तो ये लिखा अच्छा अभी है ना ये पूरा कॉपी कर दूं कॉपी किया है आपने नो सर किया है क्या ओके कॉपी करो फास्ट उसके बाद में ये प्लॉट करो ये प्लॉट करो और जगह छोड़ दो नीचे इसके नीचे लिखेंगे हम लोग यहां पे anybody of you can tell me ये क्या है रेंज का डिफरेंस क्या दोनों में इसमें और इसमें डिफरेंस क्या है इसमें और इसमें डिफरेंस क्या है
सर इन सेकंड वन वी हैव द इनिशियल वेलोसिटी हाँ या दैट इज राइट आंसर और इधर क्या है इधर क्या इधर ये क्या है ये क्या है बोलो ना यार ये फिगर नंबर वन ये फिगर नंबर टू ये फिगर नंबर थ्री आई प्लॉट टू मोर फिगर्स अरे व्हाट इज द इनिशियल वेलोसिटी एट टी इक्वल टू जीरो व्हाट इज द इनिशियल वेलोसिटी सर जीरो दैट मींस पार्टिकल स्टार्ट्स फ्रॉम व्हाट रेस्ट या दैट इज द मीनिंग यू इक्वल टू जीरो सपोज इफ आई वांट टू फाइंड आउट डिस्टेंस कवर्ड नहीं पहले एक और बात इसका स्लोप गिव्स व्हाट एनीबॉडी will be what upon what ऊपर क्या है नीचे क्या आएगा y upon x ऊपर क्या आएगा sir v upon t v upon t and what is v upon t what is that quantity which is nothing but velocity upon time or change of velocity upon time change of velocity is velocity only what is that quantity बोलना यार this is distance upon time was velocity so displacement अरे वेलोसिटी अपॉन टाइम डिस्प्लेसमेंट सपोज कोई वैल्यू लेता हूं 2 मीटर पर सेकंड अपॉन 1 सेकंड तो व्हाट मींस दिस विल बी वेलोसिटी 2 मीटर पर सेकंड टाइम इज 1 सेकंड तो क्या मिलेगा मुझे आंसर क्या होगा 2 मीटर पर सेकंड डिवाइड बाय 1 सेकंड सर इज इट डिस्टेंस हां ए अपॉन बी अपॉन बी सपोज क्या होगा बीबी विल गेट कैंसल अरे ये मेरे को मैथ्स पूछना है अभी मैथ्स इसको छोड़ दो सब फिजिक्स छोड़ दो ए अपॉन बी डिवाइड बाय बी विल गिव मी व्हाट अरे विल गिव मी व्हाट यार ये बोलो ना यार स्टूपिड लोग बोलो ना प्लीज ए अपॉन बी डिवाइड बाय विल गिव मी व्हाट बीबी विल गेट कैंसल ना विधि सर दैट्स एक्सीलरेशन सर द फर्स्ट वन दैट्स एक्सीलरेशन अरे पहले इसका आंसर दे रहा जो बोल रहा उसका आंसर नहीं दे रहा है व्हाट इज ए अपॉन बी अपॉन बी सर ए अपॉन वन सर बी स्क्वायर क्या तो फिर तो व्हाट इज 2 मीटर पर सेकंड अपॉन सेकंड इज 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर दैट इज नथिंग बट एक्सीलरेशन I don't know how to do divide this to get A upon B square or under what condition B B gets cancelled. अरे यस नो सर हां नो बताऊं एक बार ये कैसे आते हैं यस सर ओके तो देखो तुम लोग बोलो तो कुछ भी पूछो ए अपॉन बी अपॉन बी कैन आई राइट दिस इज ए अपॉन बी डिवाइडेड बाय बी इजंट इट वन एंड द सेम यस सर ओके कैन आई राइट दिस इज ए अपॉन बी मल्टीप्लाई बाय क्या करो मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा डिवाइड के बाद मल्टीप्लाई होगा तो विल इट रिमेन बी और इट विल बिकम 1 अपॉन बी रेसिप्रोकल रेसिप्रोकल तो 1 अपॉन बी तो इट विल बिकम ए अपॉन बी इनटू बी अब देखो ए अपॉन बी अपॉन 1 अपॉन बी होगा तो क्या होगा दैट विल बी ए अपॉन बी डिवाइडेड बाय 1 अपॉन बी That means A upon B multiplied by reciprocal. That is B. So B B B get cancelled. It's cancelled here. You copy कर लो. तुम लोग छोटा भी doubt है ना maths का doubt है मेरे को पूछो कि सर ये हम लोग को बचपन में समझ में नहीं आया था सर स्कूल में आज जरा बता दो मैं बताऊंगा आपको लेकिन जो शांत हो जाती है ना क्लास की मैं बोलता हूँ कोई तो बोलो अरे you're not speaking only. Nobody wants to speak. नहीं आता ना बोलो कि सर नहीं आता है नथिंग डोंट फील इंसल्टिंग
नहीं आना इज नॉट अ पाप, लेकिन नहीं पूछना, नहीं आंसर देना आई डोंट लाइक। हाँ ये हो गया, ये हो गया क्या? यस सर। ओके, मुझे कोई बताएगा एरिया ऑफ दिस वीटी डायग्राम विल बी व्हाट? व्हाट विल बी एरिया इक्वल टू डिस्टेंस कवर्ड? क्या होगा? विल बी एरिया ऑफ ट्रायंगल हाफ। ये कितना है? ये यहां से यहां तक टी है और ये यहां से यहां तक वी है। एरिया विल बी हाफ इंटू वी इंटू टी, तो एरिया कवर्ड विल बी हाफ वी टी। अभी यहां पे आ जाओ, यहां पे क्या डिफरेंस है और इसमें और इसमें? एनीबडी? सो इन द फर्स्ट डायग्राम दिस डायग्राम दैट स्टार्ट्स फ्रॉम जीरो व्हाइल इन द सेकंड वी हैव अ इनिशियल वेलोसिटी। क्या? सो इन द फर्स्ट वन इट्स आवाज। हां क्या बोलो? सो इन द फर्स्ट वन इट स्टार्ट्स फ्रॉम जीरो व्हाइल इन द सेकंड वन वी हैव द इनिशियल वेलोसिटी। या पार्टिकल स्टार्ट्स with initial velocity u and in time t it becomes v. Tell me what is slope? Slope of this graph will be what? Tell me what minus what upon what? Slope is y2 minus y1. ये देखो, ये है v कॉमा टी और ये है यू कॉमा जीरो। कोऑर्डिनेट अगर आता है मैथ्स में कैसे निकल लेगा? एक्स कोऑर्डिनेट टी है, सॉरी एक्स कोऑर्डिनेट इज टी, वाई कोऑर्डिनेट इज वी। इधर एक्स कोऑर्डिनेट इज जीरो, वाई कोऑर्डिनेट इज यू, जीरो कॉमा यू एंड टी कॉमा वी। व्हाट विल बी स्लोप? एनीवन? y2 minus y1 upon x2 minus x1. y2 kitna hai? V minus u upon t minus 0. That is v minus u upon t. Slope is giving what? Slope is giving what? Arey bolo, slope is giving what? Slope. V minus u upon t. Acceleration. That is right. Because slope of VT diagram always gives acceleration. Slope of VT diagram always gives acceleration. Okay, area jara batao. What will be area giving? Area kya deta hai hamesha? Area kya deta hai? Area of VT diagram gives what? वापस से आवाज गई सबकी। एरिया ऑफ वीटी डायग्राम गिव्स व्हाट? एरिया ऑफ वीटी डायग्राम गिव्स व्हाट? सर डिस्टेंस। तो बोलो ना यार, इतना क्या तुम लोग सोए हो क्या? नींद में हो? एरिया इक्वल टू डिस्टेंस इक्वल टू एस। एरिया ऑफ ट्रेपेजियम, दिस इज द ट्रेपेजियम, दिस एरिया। How to find the area of trapezium? Sum of the parallel sides divided by 2. What are the two parallels? Iski height kitna hai? U. Iski height kitna hai? V. Abhi less than 1 minute is U plus V by 2 multiplied by T. Kal test kya? Kal prepare karna chalu kar do. Dekho velocity change diagram basically is a diagram in which velocity is plotted along y-axis, time is plotted along x-axis. Such a diagram, uniform velocity, means acceleration is zero. Distance covered in 4 seconds, se bataya maine 100 meter, that means area of VT diagram gives distance. Yahan pe starts from zero, goes to V. Starts from U, goes to V. And area